डियर व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं हम आपके लिए ऑटो इलेक्ट्रिशियन की मुख्तलिफ चीज़ें बनाने का तरीका सिखाने के लिए वीडियोस बनाते हैं। लिहाजा आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जी तो चलते हैं हम आज की वीडियो की तरफ। तो जनाब आज आपको मैं बताऊंगा आपके मज़दा के और आपके ट्रैक्टर के हार्न को चार आवाज़ वाली जो रिले होती है ना, चार आवाज़ वाली रिले वो लगाने का तरीका। तो जनाब ये देखें, ये आपके सामने है, हारन भी हैं और ये चार आवाज़ वाली रिले इसे कहते हैं, चार आवाज़ वाली किट कहते हैं या रिले भी कहते हैं। ये है चार आवाज़ वाली रिले। ये है आपका चार आवाज़ वाला हारन वाला बटन, चार आवाज़ वाला। ये देखें चार बटन है इसके। ये जैसे जैसे आप दबाते जाएंगे ये आवाज़ें बदलता जाएगा। और ये है आपकी बैटरी की गरम गरम और ये मनफी वाली तार है। तो जनाब अगर आपके पास मज़दा है या आपके पास ट्रैक्टर है तो आपने उसके ऊपर लगाए हुए हैं ये हारन जो होते हैं, पाँ वाले ये हारन। तो इनको आप चार आवाज़ वाली किट लगाना चाहते हैं, रिले लगाना चाहते हैं और आप खुद घर में लगाना चाहते हैं, तो मैं आज आपको इसका बहुत ही आसान तरीका सिखाऊंगा। आपने कैसे ये चार आवाज़ वाली जो किट होती है ये आपने कैसे अपने घर में अपने हारनों के साथ लगानी है। ये आपके हारन हैं ये और इनकी ये दो तारें हैं। ये देखें जी, ये दो तारें हैं, एक मनफी और एक जमा है। ऐसे ये दूसरे हार्न की भी दो तारें हैं, एक मनफी की है और एक जमा की है। ये आपकी बैटरी की मनफी और जमा की तारें हैं। आपने अपने हार्नों की जो दोनों मनफी वाली तारें हैं उनको ऐसे मिला लेना है। ये देखें जी, ऐसे मिलाना है। उसके बाद आपका जो हार्न वाला ये बटन है, हार्न का बटन, इसकी ये जो तार इसमें से एक ये तार निकली हुई है, ये देखें, इसको भी आपने हार्नों की मनफी वाली जो तारें हैं उनके साथ इसको अटैच करना है। अब आपने इसको बैटरी की जो मनफी वाली तार है उसके साथ हार्नों की मनफी वाली दोनों तारें और जो आपका हार्न वाला बटन है उसकी जो उसके अंदर से जो ये तार निकलती है ना, ये ये तीनों तारें आपने मनफी वाली तार बैटरी की मनफी वाली तार के साथ लगा देनी है। ये देखें जी, ये मैंने लगाई हैं तारें। हारन की एक मनफी, एक हारन की एक मनफी वाली तार और दूसरे की भी दूसरी मनफी वाली तार, और हारन का जो बटन है इसमें से ये जो तार निकल रही है, ये देखें जी, ये जो तार निकल रही है ये भी बैटरी की मनफी वाली तार के साथ लगी। अब जो आपने आपकी ये जो किट है ना, हारन वाली रिले है, चार आवाज वाली रिले, इसकी ये जो गर्म तार है, लाल रंग वाली है ये गर्म तार, इसको बैटरी के, ये देखें जी, गर्म तार के साथ इसको अटैच करना है, इसको कनेक्शन करना है गर्म तार के साथ। और इसके बाद ये हैं आपकी जो किट में से ये दो, ये चार तारें बारीक हैं, ये चार बारीक तारें हैं नीले रंग की, ये अलहदा निकली हुई हैं आपकी रिले में से। ये चार हैं, एक और दो और ये तीन और ये चार तारें हैं आपकी जो इसकी रिले में से, आपकी जो चार आवाज वाली रिले है इसमें से अलहदा एक साइड से निकली हुई हैं। एक साइड से जो निकली हुई हैं इनको आपने ऐसे छोड़ देना है। इसके बाद ये रह गई हैं दो तारें हैं नीले रंग की, थोड़ी सी मोटी हैं, और एक जो लाल है वो भी मोटी है, उसको लाल को आपने बैटरी के जमा के साथ लगाना है। इसके बाद जो दो तारें हैं थोड़ी सी नीले रंग की मोटी तारें हैं, ये निशानी आपकी रिले की ये होगी, जो भी आप लगाएंगे उसकी एक लाल तार लाजमी होगी, बाकी ये जो भी रंग होगा ये मोटी होंगी। और जो चार तारें बटन के साथ लगनी है, वो जो भी आपकी रिले होगी चाहे वो उसके रंग जो भी हों, बारीक तारें जो चार एक जगह से निकली होंगी इकट्ठी, ये ऐसे इकट्ठी एक सुराख से निकली होंगी, वो आपने हारन वाले बटन के साथ लगानी है। ये दो तारें जो निकली होंगी आपकी थोड़ी सी मोटी तारें होंगी, वो आपने दोनों हारनों के साथ लगानी। ये देखें जी, एक हारन के साथ, एक आयरन की जमा वाली तार के साथ ये रिले की जो एक नीली तार है ये लगा दी मैंने। दूसरी हारन की जो गर्म तार है दूसरे की, ये देखें ये गर्म तार है, ये भी रिले की जो दूसरी नीले रंग की वो मोटी तार है उसके साथ मैंने लगा दी। ये देखें जी,
ये बैटरी वाली मनफी की तार है, ये बैटरी वाली जमा की तार है। और जो भी रिले लेंगे उसके उसमें से बाकी तारों का जो भी रंग होगा, लेकिन जो उसकी जमा वाली तार होगी उसका रंग लाल ही होगा। ये लाल तार है, जमा वाली बैटरी की जमा वाली तार है, ये रिले की लाल तार के साथ मैंने लगाई। अब 4 रह गई ये बारीक तारें। ये देखें जी, ये है बारीक तारें हैं जो एक सुराख से एक अलहदा सुराख है, उसमें से ये 4 तारें निकली हुई हैं। आपकी रिले की 4 तारें। ये आपने जो आपका हॉर्न वाला बटन है, ये देखें जी बटन, ये एक-एक करके इसमें आपने अपनी रिले की एक-एक तार इस बटन के पेचों के साथ कसते जाना है ऐसे ही। ये देखें, ये आपके सामने में ये तारें, आपकी जो रिले की बारीक तारें हैं जो एक सुराख से 4 निकली हुई हैं, उनको मैं ऐसे ये आपके हॉर्न वाले बटन के जो 4 पॉइंट हैं, हर पॉइंट के साथ अलग-अलग ये मैं कस रहा हूँ। ये है जनाब आपकी जो हॉर्न वाली 4 आवाज़ वाली रिले होती है, वो लगाने का टोटल तरीका मैंने आपके सामने आपको बताया भी है और करके भी दिखाया है। ये देखें जी, फिर से मैं आपको समझाता हूँ, ये है आपके हॉर्न की एक हॉर्न की मनफी वाली तार और ये दूसरे हॉर्न की मनफी वाली तार है। ये आपने बैटरी की जो मनफी वाली तार आती है, ये देखें ये बैटरी की जो मनफी वाली तार है, मतलब आपके बॉडी ट्रैक्टर की या मज़दा की जो बॉडी होती है उसके साथ इसको आपने लोहे में कसना है या बैटरी की मनफी वाली तार के साथ लगाना है। मैं तफसील के साथ आपको ये सिखा रहा हूँ ताकि आपको इसका अच्छी तरह से ना पता चल जाए। इसके बाद जो आपका ये हॉर्न वाला ये बटन है, ये बटन ये देखें, इसमें से ये एक तार जो निकल रही है, ये आपने ये भी बैटरी के मनफी के साथ लगा देनी। ये देखें, ये इधर लगाई मैंने बैटरी के मनफी के साथ। अब आपकी जो 2 तारें हैं, जो ये लाल तार के साथ वाले सुराख से एक निकल रही है, ये देखें ये मोटी तार है और ये भी मोटी तार है। ये हॉर्न की जो दोनों गर्म तारें हैं, ये देखें ये भी हॉर्न की गर्म तार है, ये मैंने इसके साथ लगाई और दूसरी भी जो हॉर्न की गर्म तार है उसके साथ लगा दी है। अब ये देखें जी, आपको वज़ाहत के साथ और तफसील के साथ मैं दिखा भी रहा हूँ और बता भी रहा हूँ। ये जो एक सुराख से जो 4 बारीक तारें निकली हुई हैं, ये आपने हॉर्न वाले जो बटन है उसके 4 ये पॉइंट हैं, चारों पॉइंटों में एक-एक करके कस देनी है। अब मैं आपको ये हॉर्न आपका कनेक्शन मुकम्मल हो गया, आपके 4 आवाज़ वाली किट का जो कनेक्शन है, हॉर्न की 4 आवाज़ वाली किट का वो कनेक्शन मुकम्मल हो गया है। देखिए अब आपको मैं ये चला के चेक कराता हूँ। देखें ये है 1 नंबर बटन, ये 2 नंबर बटन, ये 3 नंबर और ये 4 नंबर।